काटने में फर्क नहीं पड़ा। नहीं कम होता है जी, मैं 4 ले रहे बोल के आपको बगैर इसके रियाज भैया। अरे मिला तो आपको कई को यूँ बोलते हैं भाई, माल में फ़र्क रहता है जी, साइज़ बहुत रहते हैं। मिठास माल रहना, कनकी वाला माल रहना। माल तुम्हारे को वो दाना तुम्हारे को 60 रुपये में मिलता, 10-20 नहीं कम है ना। भाई 340 दे दो जी। पूरे बांटने के वास्ते ले जाना है। बांटने 500 के बांटो। अरे बांटने और ज़्यादा 50 का। बॉल्स మీకు బాల్సా లేదన్న